बार बार नकली और जहरीली दवाइयों से लोगों की जान जाती है, खासकर बच्चों की। टीवी पर न्यूज़ चलती है, जनता में गुस्सा दिखता है, नारे लगते हैं, गिरफ्तारी की मांग होती है, कुछ अफसर निलंबित होते हैं, कोई फैक्ट्री सील होती है और फिर सब कुछ शांत। लेकिन सवाल वहीं रह जाता है, अगर गुस्सा था, अगर न्यूज़ थी, तो हर बार वही हादसा क्यों दोहराता है? दवा इलाज के लिए होती है, यहाँ दवा ही कातिल बन जाती है। हम हर बार लक्षण देखते हैं, बीमारी नहीं। इसे ऐसे समझिए, एक मरीज ओपीडी में आता है, सिर दर्द की शिकायत, उसे नहीं पता दिमाग में ट्यूमर है। 3 डॉक्टर उसे देखते हैं, झोला छाप घुटने पर पट्टी बांधता है, मुस्कुराता है, कहता है सब ठीक। जनरल डॉक्टर दर्द कम करता है, कहता है ना बढ़े तो ठीक वरना जांच करेंगे। सुपर स्पेशलिस्ट एमआरआई लिखता है, जड़ तक जाता है, इलाज वहीं से शुरू होता है। फार्मा घोटालों में हम हर बार झोला छाप इलाज करते हैं, इसीलिए दवाइयां बदलती हैं, लाशें नहीं। भ्रष्टाचार को हिमखंड की तरह देखिए, जो ऊपर दिखता है वह जहाज नहीं डुबोता, जो नीचे छिपा है वही सभ्यताएं डुबोता है। अब नीचे उतरते हैं। पहला, कार्यपालिका का भ्रष्टाचार। अफसर, नेता, रिश्वत, गलत फाइल। टीवी इसे दिखाता है, सिस्टम इसे कभी कभी सजा देता है क्योंकि यह सुरक्षित है। एक पकड़ा गया, दूसरा बैठा दिया गया। यह परत सिस्टम नहीं बनाती, यह सिर्फ उसका फायदा उठाती है। दूसरा, एडिटोरियल भ्रष्टाचार। पहले संपादक थे, आज ये रियलिटी मैनेजर हैं। वे तय करते हैं किस पर गुस्सा होगा, किस पर चुप्पी, कौन अपराधी दिखेगा, कौन देशभक्त। यह सिंडिकेट पैसा नहीं चुराता, यह समझ सूझबूझ चुराता है। तीसरा, न्यायपालिका का भ्रष्टाचार। यहां भ्रष्टाचार ऊंचे सिद्धांतों की भाषा बोलता है। प्रक्रिया, स्वतंत्रता, आदर्श, सिद्धांत सही हैं, उपयोग घातक। तारीख पर तारीख, समय अपराधी का वकील बन जाता है, पीड़ित उम्र के साथ हारते हैं। और ऊपर, नेपोटिस्टिक, जातिगत नेटवर्क नियुक्तियां तय करते हैं, दिशा तय करते हैं। यहां भ्रष्टाचार होता है स्वतंत्र न्यायपालिका के नाम पर। चौथा, ज्ञान का भ्रष्टाचार। यहां रिश्वत नहीं होती, यहां सोच सड़ती है। प्रोफेसर, थिंक टैंक, बुद्धिजीवी। सवाल यह नहीं वे गलत क्यों हैं, सवाल यह है वे नया ज्ञान क्यों नहीं बना पा रहे। क्योंकि सवाल की जगह शिष्टाचार है, जोखिम की जगह रट्टाबाजी। गलतियां अपराध बना दी गई, जबकि ज्ञान गलतियों के सुधार से पैदा होता है। डरा हुआ ज्ञान तंत्र सच पैदा नहीं कर सकता। यही नैतिक भ्रष्टाचार है। कफ सिरप की ये लाशें एफडीए के किसी एक अफसर की नाकामी नहीं, बल्कि उस पूरे सिस्टम की बौद्धिक विफलता, नॉलेज करप्शन है। चलिए इसकी जड़ों में उतरते हैं मल्टी स्पेक्ट्रल तरीके से। पहला, कार्यपालिका का भ्रष्टाचार। जब दबाव बढ़ता है, तंत्र एक चेहरा कुर्बान करता है। इंस्पेक्टर निलंबित, फैक्ट्री सील। ये न्याय नहीं, ये कॉस्मेटिक इलाज है। सड़ी मशीन के पुर्जे बदले जाते हैं, मशीन नहीं, नतीजा वही रहता है। दूसरा, एडिटोरियल भ्रष्टाचार। मीडिया सूचना नहीं देता, वह क्रोध का प्रबंधन करता है। त्रासदी को किसी एक की लालच की कहानी बना देता है ताकि सिस्टम की डिजाइन पर सवाल न उठे। अपराधी दिखता है, अपराध का कारखाना अदृश्य रहता है। तीसरा, न्यायपालिका का भ्रष्टाचार। अदालतें अब न्याय का मंदिर नहीं, प्रक्रियाओं का संग्रहालय है। औपनिवेशिक जटिलताएं अपराधी का कवच बन जाती हैं। यहां न्याय की हत्या शोर से नहीं, शालीनता से होती है। अपराधी भागता नहीं, वह तारीखों के पीछे छिप जाता है। चौथा, ज्ञान का भ्रष्टाचार। यह सबसे गहरी परत है। यहां भ्रष्टाचार सोच में छिपा है। हमारे बुद्धिजीवी रेगुलेटरी इवोल्यूशन पर सोचना ही भूल चुके हैं। विरोधाभास देखिए, व्यापार आज ग्लोबल है, अपराध अंतरराज्यीय है,
लेकिन हमारा एफडीए आज भी संकीर्ण राज्य सीमाओं में कैद है। धूर्त व्यापारी इसी संवैधानिक लूपहोल को पहचान लेते हैं। उन्हें पता है कि जहां एक राज्य की सीमा खत्म होती है, वहीं उनकी जवाबदेही भी दम तोड़ देती है। ये प्रशासनिक विफलता नहीं, बल्कि बौद्धिक दिवालियापन है। हमारे थिंक टैंक यूटोपियन नैतिकता और स्टेट बनाम यूनियन के संवैधानिक जार्गन के पीछे छिपकर इस सड़े हुए ढांचे को ऑक्सीजन दे रहे हैं। पुराना ढांचा घातक है, यह जानते हुए भी उसे न बदलना और उस पर चुप्पी साधे रखना ही ज्ञान का असली भ्रष्टाचार है। अब समय आ गया है कि हम भ्रष्टाचार को केवल एक अपराध नहीं, बल्कि एक ढांचागत चुनौती के रूप में समझें। इसका समाधान किसी एक परत की मरहम पट्टी में नहीं, बल्कि मल्टी स्पेक्ट्रल सुधार में छिपा है। हमें 3 मोर्चों पर एक साथ आगे बढ़ना होगा। प्रशासन में, जहां प्रक्रियाएं जड़ न रहें, बल्कि स्वयं विकसित हों। न्याय में, जहां न्याय प्रक्रिया का कैदी नहीं, परिणामों का संरक्षक बने। ज्ञान में, जहां थिंक टैंक पुराने जारगन छोड़कर भविष्य की नियामक दुनिया की तैयारी करे। भ्रष्टाचार का अंत कोई सफाई अभियान नहीं, यह एक बौद्धिक पुनर्जागरण है, और यही समर्थ भारत का सच्चा भविष्य है। अगर आपको दुनिया को देखने का यह मल्टी स्पेक्ट्रल नजरिया पसंद आया तो इस विमर्श का हिस्सा बनने के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।